वेलकम माय डियर स्टूडेंट। जैसे कि आप जानते हैं कि साइंस अपग्रेड होती जा रही है दिन पर दिन, साइंस में इंक्रीजमेंट होती जा रही है, साइंस विकसित होती जा रही है, साइंस में बहुत से न्यू चीज़ें, साइंस जो है वो अपने आप में एक बहुत ही बड़ा रोल लेती जा रही है तो इसमें हम लोग फाइनल कह सकते हैं कि साइंस जो है वो अपग्रेड होती जा रही है। उसी प्रकार से जिस प्रकार से साइंस में इंक्रीजमेंट हो रहा है, साइंस विकसित कर रही है, उसके साथ साथ हम लोगों के लाइफ में देखिए कोई भी सिक्के के दो पहलू तो होते ही, उसी प्रकार से यहाँ पे साइंस विकसित कर रही है तो हम लोगों के लाइफ में डिजीज की भी संख्या इंक्रीज होती जा रही है। साइंस अपने आप में बढ़ोतरी कर रही है तो डिजीज भी अपने आप में बढ़ोतरी कर रही है, यानी कि दोनों का इंक्रीजमेंट हो रहा है, दोनों में अपग्रेड टेंशन हो रहा है, दोनों का अपग्रेड हो रहा है। इसी प्रकार से इसमें हम लोग कुछ विशेष नहीं जानेंगे, बस इसमें हम लोग जानेंगे कि जो समय के अनुसार साइंस विकसित कर रही है उसी के अनुसार जो है ये डिजीज भी अपने आप की एक रूप लेती जा रही है, एक बड़ी रोल लेती जा रही है, रूप लेती जा रही है। तो आखिर ये डिजीज होता क्या है, डिजीज माने क्या, हम डिजीज माने अगर हम लोग एक दो शब्दों में अगर हमसे कोई पूछे, एक लाइन में कोई पूछे कि आखिर डिजीज है क्या, तो हम क्या बताएंगे। तो देखिए मैं कहता हूँ कि हर एक वर्ड का एक मीनिंग होता है। अगर आपका भी कोई नाम है तो उसका एक मीनिंग होता है। तो ये डिजीज है, अगर जितना ही कम शब्द में आप बताना चाहते हैं तो डिजीज जो है उसी का अर्थ आप निकाल दीजिए ना, इसी से आप जितना डिजीज का अर्थ निकाल देंगे उतना ही कम वर्ड में आप पाएंगे कि आखिर डिजीज होता क्या है। देखिए हम लोगों ने डिजीज को दो भागों में बांट देते हैं। डिजीज DISEASE होता है डिजीज, तो डिस एगो बात दीजिए DIS डिस, EASE एक कर दीजिए। देखिए डिस जो है डिजीज दो वर्डों से मिलकर बना, एक डिस प्लस एक इजी, जिसमें डिस मिस होता है डिस्टर्बेंस और इजी मिस होता है इजीनेस। अगर हम लोग इस दोनों वर्ड को एक साथ करें तो डिजीज का मतलब होता है डिस्टर्बेंस ऑफ इजीनेस, जिसमें इजीनेस का जो भी डिस्टर्ब करता है हम लोगों का जो इजी लाइफ है उसको, जो कुछ भी डिस्टर्ब करता है उसी को तो डिजीज कहते हैं। डिस्टर्बेंस ऑफ इजीनेस इज कॉल्ड डिसीज, डिस्टर्बेंस ऑफ इजीनेस इज कॉल्ड डिजीज। ओके